सो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं हम अपनी वीडियो के लिए फ़नी साउंड इफेक्ट्स, फ़नी वीडियो कैसे डाउनलोड करें, वो भी कॉपीराइट फ्री। तो चलिए मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप वो कैसे डाउनलोड करें। पूरी वीडियो को पूरी देखिए एक वेबसाइट है जिसका नाम मिक्स किट। आपको सर्च करने के बाद देखिए टॉप पे जो है आपको इस पर क्लिक करके चले जाना है वेबसाइट के अंदर। देखिए सिंपल से देखिए आप स्टॉक वीडियो, स्टॉक म्यूजिक, साउंड इफेक्ट, वीडियो टेम्पलेट बहुत कुछ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आप मैं साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके दिखा देता हूँ आपको। हम गए साउंड इफेक्ट पर, देखिए हमारा ऑन हो चुका है। आप यहाँ से कोई सा भी साउंड इफेक्ट सर्च कर सकते हैं। देखिए नीचे भी हैं बहुत सारे साउंड इफेक्ट, यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं साउंड इफेक्ट। चलिए इस पर सर्च कर देते हैं हम फनी साउंड इफेक्ट। देखिए सिंपल फनी कर देते हैं। ये देखिए कितने सारे साउंड इफेक्ट्स आ गए, बहुत सारे हैं, 54 साउंड इफेक्ट्स हैं। देखिए हम यहाँ से कुछ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर कर दिए।